यहाँ से निकलो। Bug off. तुम अब न देखो, मैं अब न देखता हूँ। You do you, I do me. मुझे सिखाओ मत, Don't lecture me. ज्यादा मत बोलो। Don't push it. ये मेरी गलती नहीं है, It's not my fault. तुम्हारी नीयत खराब है। Your intention is bad. मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ। I am my own man. तुम बहुत बेसब्र हो, You are very impatient. ऐसा सोचना भी मत। Don't even think so.